नहीं आ रहा। हाँ आ रहा है, आ रहा है, ये आ रहा है। आ रहा है। सही है। जैसे टाइम लैप्स वीडियो होती है हाँ हाँ वही कह रहा वो हूँ। और फिर लेके था एक काम करेंगे। क्या ये छोटी सी थी यार, बाकी दिखती नहीं। भाई मोम झाड़ में असली कर That was तो हाँ वो बॉम्ब साइड में एक काम करेंगे, चटनी मांगे बंदे चटनी डाल रहे हैं जोर से डकर बंदे की गाड़ी उठती है पूरा बैठ पार्टी में रख देगा। मेरा पेट भर गया। मेरा पेट नहीं भरा है। मेरा बिल्कुल नहीं भरा। मॉम साइड चलते हैं सीधा। मुझे ना पत्ते को तो तेल मिला। भाई मैंने ये खा लिया, अब कह रहा तेल बना। भाई हरकतें ऐसी करे कोक की जगह दारू पी के बैठे। तो ऐसे ही दो ये फिर तो मैंने 100 रुपये ले डर मारी। ये वो फंस गई थी, मैंने 5 मिनट तक वो दबा के भाग रहा था। क्या अबे जो 2 मिनट पहले तो डकार मारने के लिए कोक पी, मैंने 100 रुपये डकार मारी, सब चुप हो गए थे, तो वो फंस गई थी 5 मिनट तक ऐसे ही कर रहा था। मुझे नहीं आया, मुझे नहीं आया। मैं फोर्स कर रहा हूँ ना, आ नहीं रही मुझे। भाई गलत छेद से निकालती तूने। कैसे लगा मुझे वो ये? कैसे लगा? एक बार याद है मैं 3-4 नाइट को एक साथ भरी कुछ था। तो आ जा रहा है तो घुटने बनाएंगे। ओए याद है जब मैं 3-4 नाइट को एक साथ भरा हर सिप के बाद। भाई वैसे इससे वेट कम होता है। इससे भाई तेरी क्रेविंग्स कम होती है, भूख थोड़ी कम होती है, तो फायदा तो है। अब उससे वेट को कम होगा सारे, डकार मारो, उससे वेट को कम होगा, उसमें कैलोरीज नहीं होती। बस ये बात है। क्रेविंग्स खत्म होती है, भूख भी कम लगती है इससे। भाई क्रेविंग तो कम नहीं होती। कम होती है, गैस खत्म हो। एक और कोक देना। मेरा मतलब था कि मतलब वेट लॉस जर्नी में हेल्प करता है। अरे भाई मैं पूरी पेटी ले जा रहा हूँ इसकी। जिंदगी में हेल्प करता है। कुछ दिनों बाद तो पेशाब आना बंद हो जाएगा। तो रोज पी से अबे 75 डी अबे नहीं, मुंह में से झाग निकलना शुरू हो जाता है। अरे नहीं मेरा रोज निकलता है मुंह में से झाग, कभी देखियो मेरा फोन नहीं लग गया। पानी का लेवल इतना होता है मेरे झाग इतना। भाई लिटरली मकबैंग हो रहा है भाई, कुछ भी अंट शंट बके जा रहे मैं बकचोदी करी जा रहा हूँ। मैं तू भी अपना कर दो कैमरा चला रहा हाँ, है। एक मैं लगा मिनट दूंगा अपना फोन। अबे देखो। टिश्यू नहीं है, टिश्यू। बोल कि पिज्जा खत्म कर पहले। हाँ तूने क्या छोड़ दिया भाई? अबे गवार है ना ये, तूने छोड़ा पोचड़ी है वो। एक क्रस्ट है ना ये तो। तो खाना वो एम्प्टी कैलोरीज ब्रो। तो तूने बाकी भाई सारी सब्जी मतलब ने बाकी भाई सारी ऐसी पतला खा होऊंगा ली, ना। 2 की छोड़ दी। भाई पतला हूँगा ना, एक खाना खा के देखना। अभी तो 2 की भी छोड़ता ना, बाकी 2 की भी छोड़ता। भाई पता दिमाग दे। कटे हो मैं जाए। वही सोच रहा हूँ यार, तो ये चारों की छोड़ता। कितने चारों की मैं ऐसे छोड़ दिया। मैंने कहा 2 की खा ली, 2 की छोड़ दी। पिज्जा खा के बोल रहा है भाई क्या चीज। तेल कर रहा था वो बस किया है। अबे ये सब पानी और तेल मिक्स नहीं होते, जो पिज्जा के ऊपर तेल था। आई नहीं बोल देखा बोल। ओए मत कर। भाई कैमरे में ऐसा लगा टट्टे दबा दिए उसने। क्या मैंने में क्या लग रहा है, स्लिप में भी दबाए। चलो ना अभी आएगी, काम कर क्रंच करना शुरू कर। अबे ठीक है। हरिओम। मजा नहीं आया भाई, जोर से मुंह फाड़ के गॉड जिना की तरह मुंह फाड़ेंगे। भाई मैं जान मत, मैं को इतने गंदे लगा के बस हाँ 4-5 मारी हो। कैमरे में अभी तो उड़ गया। मतलब हमारा भाई तेरे पता है इसका मतलब क्या है? हमारा हाजमा अच्छा है, इसलिए ये मतलब होता है। इसमें थोड़ा ये बंद कर दूं?